राधे राधे दोस्तों। तो चलो आज बनाते हैं मीठी मीठी। तो सबसे पहले 1 चम्मच घी। अब डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा हल्का सा भून ले। अब डाल लेते हैं सेवइयां। अब सेवइयां को भून लेते हैं। अब डाल लेते हैं पानी। अब जाएगा दूध। अच्छी तरह से बनने के बाद अब जाएगी चीनी। अब हमारी तैयार है